हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बात करेंगे मोलैठी के बारे में। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये छोटी छोटी सी मोलैठी की लकड़ी है। लिकोराइस भी बोलते हैं इसे, LICORICE, लिकोराइस। इसका मैं आपको यूज़ बताऊंगी। बहुत ही रिलीविंग रहेगा आपको जब आप सुनेंगे इस यूज़ के बारे में। कई बार होता क्या है कि हमारे गले में कुछ डिस्टर्बेंस हो जाती है। डिस्टर्बेंस से मेरा मतलब है कि खराश टाइप हो जाती है, और वो खराश होती है, कुछ बलगम सा अटका रहता है सांस नली में, और हम ऐसे ऐसे करते रहते हैं सो दैट कि वो अगर हट जाए तो हम सांस नली में से वो बलगम की जो छोटी सी थक्का अटका हुआ है, अगर वो हट जाए तो हम इजीली सांस ले पाएँ। लेकिन वो इजीली निकलता नहीं है, और स्पेशली वो लोग जो एस्थमेटिक होते हैं उनके केस में तो ये बहुत प्रॉब्लम होती है जब सीज़न चेंज हो रहा होता है उस टाइम पे। तो वो लोग इतना करते रहते हैं लेकिन उनका वो निकलता नहीं है, और उन्हें सांस लेने में बहुत प्रॉब्लम होती है। तो आप इस मोलैठी को यूज़ करें, और आपको देखेंगे कि आपको कितनी इजीली वो जो थक्का है वो निकल जाता है। 15 मिनट में, 10-15 मिनट में निकल जाएगा। आपको करना क्या है, आई विल टेल यू। इतनी सी मोलैठी लें, इतनी सी, चाहें तो इसे थोड़ी और छोटी ले लें, और ये आप मुंह में डाल के रख लें, और मुंह में चीक की साइड पे रख लें। कोई चबाना नहीं है, आपको कुछ नहीं करना है। इसका जूस धीरे धीरे आपके गले में जाएगा, और वो जो थक्का अटका हुआ था सांस नली में, वो अपने आप थोड़ी देर में, मतलब 15-20 मिनट में निकल जाएगा। तो आप देखें कि जो चीज़ आपको इतना तंग कर रही थी वो इतनी आसानी से एक नेचुरल होम रेमेडी से रिज़ॉल्व हो सकती है। और ये जो मुलैठी है ये आपको आयुर्वेदा की जो शॉप्स होती हैं वहाँ पे मिल जाएगी लकड़ी फॉर्मेट में। आपको इसका चूर्ण या पाउडर फॉर्मेट यूज़ नहीं करना है, क्योंकि वो वाला फॉर्मेट गले की खराश को रिज़ॉल्व करने में बिल्कुल भी आपको हेल्प नहीं करेगा। दिस हैज़ टू बी केप्ट इन योर माउथ फॉर लॉन्ग टाइम, और आप इसे अपने मुंह में डाल के आराम से छोड़ सकते हैं 2-3 घंटे के लिए। कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है इसका। आराम से चीक में पड़ी रहे। आप अपने ऑफिस में बैठे हैं, कोई काम कर रहे हैं, इसे पड़ी रहने दें मुंह में, और धीरे धीरे इसका जूस जाता रहेगा, आपके गले को साफ़ करता रहेगा। और फिर चाहें तो आप इसे धो के रख लें। अगर आपको बड़ी लकड़ी मिली है, नहीं छोटा टुकड़ा मिला, और आप उसे फेंक के वेस्ट नहीं करना चाहते, तो उसे धो के वापस रख लें, फिर कभी यूज़ कर लें। और अगर आपको यूज़ करना है तो आप इसे स्पिट कर दें, थूक दें। और ये टेस्ट में मीठी होती है, तो आपको कड़वेपन का जो टेस्ट है उसकी भी कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत अच्छा टेस्ट होता है, मीठा मीठा सा। और इसे हम हार्टबर्न में भी यूज़ करते हैं, लेकिन उस यूज़ के बारे में मैं फिर कभी बताऊंगी। आज सिर्फ थ्रोट के बारे में मैंने बताना चाहती हूँ कि जो लोगों को थ्रोट की प्रॉब्लम है वो इसे किस तरह से यूज़ करें। और आयुर्वेदा की शॉप्स में इसे आराम से आप पा सकते हैं। और ऐसी वाली शॉप्स जिनके पास जड़ी बूटियाँ मिलती हैं, वो वाली शॉप, उनसे लेना है आप इनको। तो आप इसे यूज़ करें, और लोगों को भी बताएं, स्पेशली जो बेचारे, जिन लोगों को गले की परेशानी होती है, एस्थमेटिक होते हैं, बड़ी राहत फ़ील करेंगे वो, और आपको बहुत दुआएं भी देंगे। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया है। इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। थैंक यू, बाय बाय।